हाय दोस्तों, तो हमारे साथ अभी बिहार के छोटा लालू जो है वो अभी हमारे दरवाजे पे आए हैं। तो आप सभी को हम छोटे लालू की आवाज़ में लालू जी का आवाज़ सुनवाएंगे। आप सभी हमारे वीडियो पे बने रहिए। पूरे देश नहीं, महाराष्ट्र के धरती पर छोटा लालू आज आया। और हमारे गार्जियन स्वर्गीय नरेंद्र राय जी का जो निर्धन हुआ, ये हम सभी परिवार के लिए अपूरणीय क्षति है। ग्राम पंचायत के लिए भी या पूरे नगर परिषद के लिए हम बोलना नहीं चाहते थे, लेकिन दीदी और भैया लोग का डिमांड हुआ कि नहीं आप बोलिए हमारे पिताजी के लिए। वो भी हमारे पिता समान थे और हमारे पिताजी के बड़े भाई समान थे। आज 12:00 हो रहा है। अपने चाचा के लिए आदरणीय नागेंद्र राय जी के लिए आज हम भाव घनी श्रद्धांजलि करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि उनको भगवान के चरण में भगवान कृष्ण, भगवान शंकर सब एक ही रूप है, उनको राम, कृष्ण, शंकर, विष्णु उनके चरण में हमारे चाचा जी को शांति मिले और हम लोग का जालम समाज आगे बढ़े, इसकी हम लोग कामना करते हैं ईश्वर से। यही बोलते हुए अपनी वाणी को समाप्त करते हैं और हमारा शोकाकुल जो परिवार है वो शांतिपूर्ण रहे और ईश्वर से कामना करते हैं कि हमारे परिवार को सांत्वना मिले। ये पूरे महाराष्ट्र प्रखंड के लिए और पूरा वैशाली जिला के लिए हमारे चाचा समान हमारे गार्जियन आज हम लोग के बीच नहीं है। ये हम लोग के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है और हम लोग जो आज आए हैं अपने धरती पर लावापुर महाराष्ट्र के धरती पर, आज हमारा माता बहन आज दुखी है क्योंकि हमारे चाचा भी आदरणीय स्वर्गीय नागेंद्र राय जी जो कि पूरे लावापुर और खास करके मिश्री चौक और सलेमपुर के हमारे दुग्ध के संचालक थे, वो आज हमारे बीच हमारे गार्जियन नहीं रहे। इसके लिए हम अपने पूरे समाज से और पूरे बिहार और अपने वैशाली जिला के तरफ से हम लोग अपने चाचा जी को भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। और इतना ही नहीं, हम कोशिश करते हैं और हम अपने परिवार के साथ रहने का और जो अभी जो हमारे परिवार में जो घटना घटित हुई है उसके साथ हम लोग सांत्वना देने का और अपने परिवार को आगे बढ़ने का संकल्पित करते हैं, क्योंकि ये जो धरती है ये
ऐतिहासिक धरती है, ये बृजकिशोर बाबू और मुंशी राय की धरती है और हमारे दोनों गार्जियन और सर्वश्रेष्ठ लोग रहे हैं। उस यही बात कहते हुए बहुत दुख के साथ हम विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। तो आप सभी को हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा और भाई को सपोर्ट कीजिएगा। भाई को सपोर्ट कीजिए तो भाई आपका आगे बढ़ेगा। जय हिंद दोस्तों।